कभी कभी कुछ हेल्दी खाने का मन करेगा तो हम बनाएंगे पीनट बटर। पीनट बटर बनाने के लिए हम मूंगफली को कढ़ाई में डाल के रोस्ट कर लेंगे, अच्छे से धीमी आंच पे रोस्ट करेंगे। इसके बाद हम उसे एक थाली में निकाल के ठंडा कर लेंगे। जब तक वो ठंडा होगा फिर उसके छिलके भी उतर जाएंगे, फिर हम उसके छिलके उतार लेंगे। मिक्सर में हम उसे डालेंगे, एक बार ऐसे ही पीस लेंगे। फिर उसमें थोड़ा सा नमक और चीनी और ऑयल डाल के उसे अच्छे से ग्राइंड कर देंगे। वो हम तब तक ग्राइंड करेंगे जब तक ये वो हमें पेस्ट बना के ला देती। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे और ये बहुत ही टेस्टी रहता है। आप चीनी की बजाय इसमें गुड़ या फिर हनी डाल सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा रहता है। इसे ब्रेड पे लगा के, इसे रोटी पे लगा के आप खा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। मॉर्निंग का एक अच्छा रूटीन है, इसे आप बच्चों को भी दे सकते हैं। तो थैंक यू फॉर, खाओ पियो मौज करो।